को माई यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। मसालों को मैंने रोस्ट किया है। आप भी मसाले बताइएगा कैसे डालते हैं। मैंने आग पे यूँ थोड़ा सा रोस्ट कर लिया इनको, ताकि ये कूटने में और खाने में स्वादिष्ट लगें। ठीक है। और ये मैंने आज कड़ी बनाई है। इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकी, इसीलिए मैंने मिनी व्लॉग बना दिया। कुछ दिनों से तबीयत ज़्यादा ख़राब है, दुआ कीजिएगा। तो ये अब हल्की आंच पे ऐसे ही पकती रहेगी। ठीक है। और ये है जी हमारा पकौड़ों का सामान। इसमें मैं प्याज डालूँगी, ज़ीरा, बाकी चीज़ें डालूँगी। डाल के तो इसको जी हम तैयार करेंगे। और ये कड़ी है, ये बहुत हल्की आंच पे हमने ऐसे रख दी है। ठीक है। ये हल्की आंच पे ही पकती रहेगी। तो ये मेरा छोटा सा मिनी व्लॉग था। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। एंड पे मैं एक शॉर्ट डालूँगी कि कड़ी कैसी बनी है। ठीक है। और पकौड़े कैसे बन रहे हैं।